थंडा दिन आसिले साथी नहीं आसी थाए बहुत प्रकार बीमारी जेमिति सर्दी काश ज्वर गला बसीजा मुंड बिंधा एमती बहुत प्रकार बीमारी जहाँकि आमर इम्यूनिटी को पूरा पूरी वीक कर दिए। एमतीका यही बीमारी ठू दूरे रही निजर इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने आज आम बनैबा बहुत इफेक्टिव जिंजर कैंडी। आउ यही कैंडी नॉर्मल कैंडी नुह तो यही कैंडी को खाइबा द्वारा बहुत प्रकार बीमारी ठू दूरे रहिबा छोटू बड़ पर्यंत समस्त को बहुत पसंद आसिबो। केमिति बनैबा चलतु देखिबा। बजार ठू बहुत सस्ता और लाभदायक जिंजर कैंडी बनैबा को हेले एठी मु नेइछि अदा को पानी रे मु भल के धुई नेइछि भल भाबरे ताको परिष्कार कर नेइछि। एबे ताको आमे पोड़ी आगरू जेजे जेजेमा अजा आई प्रायतः थंडा हेले छुआ मानकू बा बड़ लोक मानकू अदा रस पहु एगुड़ा दियंती सेथिरे बहुत फायदा थाए किंतु पोड़ी की अदा खाइबा ताठू बहुत गुणा फायदा। अदा को मीडियम टू हाई फ्लेम रे ताको पोड़ी नबा ओ मझिरे मझिरे ताको एपट सेपट करी पोड़ी नेबा ऊपर तळ करी सेकी नेले अदाटी भल से सेकी जिवो एवं सेथिरु गोटे भल की महक बाहरिबो। एबे ताको पानी रे पकेलु एथि जे ठंडा होला परे ता ऊपर जो गोटे कला चोपाटे ताको आमे काढ़िबा पई सुविधा हबो। दुई तीन थर करी पानी रे धोई नेलु। एबे ताको गोटे छुरी साहाय्य रे तार ऊपर कला चोपा को काढ़ी नबा। एबे ताको मिक्सचर रे ग्राइंड करी आनिबा। एबे एई भली पेस्ट हो जाइछि गुड़ को भी भांगी नेछि। एठी मने रखिबे नॉन स्टिक पैन रे ही आपण बनेइबे। एठी पैन टी गरम हो जाइछि सेथिरे आमे अदा पेस्ट को देई देलु। मीडियम टू लो रखिबा फ्लेम को। अदा देहर थिबा पानी टी कमिबा परे सेथिरे आमे गुड़ चीनी की देई दबा।
एठी गुड़ चीनी की देला परे कंटिन्यूअसली ताको घांटिबा पई पड़िबो। फ्लेम को मीडियम रखी गुड़ चीनी को ता सहित घांटिबा पई पड़िबो। आदौ बंद न करी एई भली करिबा पई पड़िबो। एबे सेथिरे तेंतुली को पानी रे टिके चकटी सेथिरे दबा। तेंतुली टी एइथि पई दिया होची खट्टा मिठा लागे। एक रे तो से इम्यूनिटी बूस्टर तथापि टिके खट्टा मिठा भी लागिबो। चुसी चुसी खाइला बेले बहुत मजा भी लागिबो। एबे सेथिरे जुआनी को हाथ रे भली क्रश करी सेथिरे दे दबा। जुआनी टी ठंडा काटिबारे मध्ये सहायता करता है। गुड़ एबे मेल्ट होबारे लागिची। तारे गोटे कलर मध्ये फुटुची। एबे सेथिरे गोटे चमच हलदी दे दउछे। पंचा हलदी जदि थिबो आहुरी बहुत भल। एठी मु एई हलदी की देउछि। एठी देखंतु पेन रो छाड़ी छाड़ी जाउछि। माने ये गुड़र पानी एवं अदार पानी कमी कमी जाउछि। एबे ए भली रहिबा दरकार। एबे ताको गोटे प्लेट को काढी रखिबा। ठंडा हबा पई किछि समय छाड़ी दबा। ठंडा हला परे जेहेतु गुड़ पागरे आकु बना हेछि से आपे आपे ठंडा पाई टाणी जिवो। ठंडा हे जाइछि ताकू एबे आमे कैंडी बनेबा। देखंतु एबे हाथ रे गोली करी ताकू एठी चीनी को पाउडर करी रखिछि सेथिरे ताकू आमे गोळै नबा। मोर ए नुस्खाटी आपको केमिति लागला निश्चित कमेंट करेंगे। रेसिपी को शेष पर्यंत देखि समस्त को थैंक। फ्रेंड्स रिलेटिव्स को शेयर करेंगे कारण यह नुस्खाटी समस्त निहाती जरूरी। वर्तमान शीत दिन में यह आवश्यक है। आपनकर गोटे सपोर्ट मते बहुत मोटिवेट दब आगो को भल भल रेसिपी आनिबा पई।